will step in manual therapy for weight loss or obesity management. In sport, weight loss depend on lymphatic system. If you know very well about lymphatic system, then after practicing, then you can increase the rate of weight loss. Sometimes you can lose only by hand. If you channelized in or stimulate the lymphatic system properly, whole body lymphatic system. मैं कुछ भी नहीं किया. I done only एक patient आया. मैं उसको diet recommend किया, balanced diet. Okay. We recommend only balanced diet, and we are doing with powder. We are doing with any cream. तो मैं just lymphatic system को enhance कर दिया. For 20 to 30 minutes, whole body. कितना weight loss हो सकता है? 500 grams to 800 grams you can lose in sport. कौन से सर? Do they gain back the next day? No. जब तक intake नहीं होता, gain back का system नहीं है. Gain back इधर से होता है. बैलेंस डाइट आप अगर आप प्रिस्क्राइब करेंगे तो वो रिगेन नहीं किया, दैट्स अ मेंटेनेंस थिंग्स. गॉट इट? देन लिम्फेटिक सिस्टम, लिम्फेटिक ह्यूमन लिम्फेटिक सिस्टम फॉर वेट लॉस और क्लिनिकल ओबेसिटी मैनेजमेंट. यू नो दिस ऑलरेडी, योर बैकग्राउंड इज मेडिकल प्रोफेशनल्स. Okay, function of lymph node, just look at the slides. Okay, function of lymphatic system, lymph is a clear fluids that travels through your body's arteries, circulates through your tissue to cleanse them and keep them firm, and then drain away through the lymphatic system. Sir, page number? 115 from the yesterday's note. Yesterday's note. 115. Function of lymphatic system. Lymph is a clear fluid that travels through your body's arteries, circulates through your tissue to cleanse them and keep them firm, and then drain away through the lymphatic system. Lymph nodes are the filters along the lymphatic system. Their job is to filter out and tap bacteria, virus, cancer cells and other unwanted substances, and to make sure they are safely eliminated from the body. This is the lymphatic system. Where is circulation? The venous return and artery. Everywhere is so many lymphatic system. Will come down in your language. It's a total system. You know this already about this. This is a very important slides to manage obesity management, for shaping management or manual management for weight loss. Okay. You have to know the lymphatic node. Will start in back, okay, then back 4 inch above from midline of knee joint, okay. It's a popliteal lymph node situated here in popliteal fossa. Then second is
femoral lymph node here situated femoral lymph node. Okay, also from front side, it's a 4 inch above, it's a femoral lymph node behind of popliteal fossa, opposite of popliteal fossa. So at the back is at the tailbone. We'll go for practical. And then it's a inguinal canal, then it's a inguinal lymph node. And the aorta is going from here, then in that name, para-aortic lymph node. And it's hypogastrium lymph node. Okay. And above the clavicle, then supraclavicular lymph node. If you raise your hand and keep it here, your arms, it's axilla. That's why axillary lymph node. And if you bend like this and 2 inch above, it's a cubital lymph node. Okay. This node should be tip of your tongue. Tip of your tongue. One more time. Okay. I repeat once. We'll start from background, backside of body, 4 inch above from your knee joint, from midline. Okay. It's a, you'll get popliteal fossa. Then it's a popliteal lymph node. Then femoral head. Okay. Then it's a femoral lymph node. Two lymph nodes is backward. And rest of the in front. Okay, then femoral lymph nodes is here, and femoral node is above upper part of patella, 4 inch above. It's a femoral lymph node, opposite of popliteal lymph node. And then next is inguinal canal. You know, in this area it's a inguinal lymph node, and 2 inch away from your navel, it's a para-aortic lymph node. Vein is end of your rectus abdominis, situated is here. And then hypogastrium lymph node, raise your hand, then it's a axillary lymph nodes, 2 inch above of your elbow joint, it's cubital lymph node, and supraclavicular lymph node. It's for it, in this main things are for lymph node. Okay. In front here you said what is this node? It's the upper part of patella. Patella. 4 inch above. Femoral. Lymph node. Femoral. Yes. Bone is femur. And behind this is. Popliteal lymph node. Popliteal means front, it's behind. Back is we'll start practicing. We'll demo the things. Don't worry. We'll demo the demarcation also. It's a system. It's a system where you channelize the lymphatic system. You know, we are physio. Sometime doing PRT position and release lymphatic jo cardiac procedure we are doing, but all are not expertized. And it's a manual lymphatic system treatment. Iska bhi so many things hai, iska bhi aap detoxification hum log bolte hai, you detoxified your body. Without this channel, you can't detox. You know, sometimes facial karte hain, cream aapko glow nahi badhata hai. Koi bhi cream duniya mein taiyar nahi hua. Drainage. Jab drain karte ho, kuch nahi karke drain bhi karne se, phir aapka glow aise hi aayega. Got it? इसका भी ज़रूरत नहीं है नेक का और उसका बिकॉज जब फिश का ट्रीटमेंट सिखाएंगे देन विल गो ऑन दैट. इट्स अ फेशियल पार्ट एंड हेड पार्ट जहाँ पे लिम्फेटिक सिस्टम है. अगर स्ट्रेस लेवल ज़्यादा है या वो है देन यू कैन वर्क ऑन दिस. थैंक यू. देन इट्स अ लिम्फेटिक सिस्टम प्रैक्टिकल क्लास. यू शुड अंडरस्टैंड the lymphatic system situated where.
पहला बात है लिम्फेटिक सिस्टम, आप लोगों का सिस्टम में इट्स अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म, प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म। नंबर वन आपका घर से शुरू करते हैं, ईच एंड एवरी रूम में आप देखेंगे एक डस्टबिन है फॉर क्लीनिंग के लिए, क्लीनिंग करके वो डस्टबिन वो कंपार्टमेंट के लिए वो रूम के लिए वो डस्टबिन में आप डाल देते हो, फिर सब डस्टबिन आप एक करते हो करके बाहर में आप सीएमसी का या हम लोग का केएमसी का वो में दे देते हैं, एंड वहाँ से फिर वो लोग उठा के लेके जाते हैं, जाके जहाँ फेंकना है वो फेंक देते हैं। द वे इज दैट, दैट्स कॉल्ड लिम्फेटिक सिस्टम, जो क्लीन रहे, फॉर्म रहे। अगर आपको एक चूहा भी मिलता है देन आप उसको निकाल देते हो घर से, बिकॉज वो हम है आपके लिए, जो हार्मफुल चीज़ है वो आप निकल देते हो वहाँ से। एंड और एक चीज़ है जो सिक्योरिटी सिस्टम, जैसे आपका मोहल्ला में या आपके घर में अगर चोर आया तो बैक्टीरिया, हम लोग क्या बोलते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, कैंसरजेनिक सेल्स, ये सब है, दैट्स अ चोर, नॉर्मल चोर, डकैत एंड टेररिस्ट, यू नो। फिर हम लोग लोकल प्रॉब्लम होता तो क्या करते हैं, लोकल पहले मैं जाता हूँ, फिर नहीं हुआ मैंने अरे कुछ है हैंड में, फिर चिल्लाते रहते हैं, फिर मोहल्ला का आदमी आ जाता है, क्लब आ जाते हैं, क्लब क्लब पकड़ के वो क्लब में होल्ड कर देते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद में क्या किया, मैं लोकल थाना, हम लोगों का जो लोकल थाना है या लालबाजार जो है, हम लोग वहाँ फ़ोन करते हैं, तो वो फ़ोन करने के बाद फिर उधर से आपका पुलिस लोग आते हैं या रैफ आते हैं, है ना, जैसा टेररिस्ट है उसका कैरेक्टर उसी के हिसाब से एंटीबायोटिक चलता है और वो सब चलते हैं। तो फिर वो करके हम लोगों का जेल है, तिहाड़ जेल है आप लोगों का उधर में है, काला पानी, तो वो सब में बंद कर देते हैं। एंड इसके लिए जो सोल्जर्स काम करते हैं, जो हम लोग पुलिस है, सिस्टम्स, सिक्योरिटी सिस्टम, मिलिट्री है, तो वो लोग क्या करते हैं, सेफली उसको पकड़ कर लेके चले जाते हैं। बट सेफली का मतलब नहीं सेफली, समटाइम उसके हाथ में भी आर्म्स रहते हैं, ठीक है, वो भी दो गोली करते आपका नाइफ यूज़ करते हैं। देन सम हम लोगों का जो पॉजिटिव, जो हम लोग बोलते हैं रेड सेल एंड वाइट सेल, वाइट सेल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म में काम करते हैं, तो वो क्या करते हैं, इंज्यूर होते हैं, सम डिस्ट्रॉय होते हैं, एंड फॉरेन बॉडी जायंट सेल आर कमिंग देयर। हाँ, फिर मेरे से नहीं हुआ, रैप आ गया लाल बाजार में, लाल बाजार से रैप आ गए, तो वो फिर और भी ज़्यादा प्रेशर देकर उसको पकड़ लिए, फिर वो करने के बाद वो फिर लॉकअप में होल्ड कर दिया, है ना। तो जब भी कोई कैंसर सेल्स, कोई भी बैक्टीरिया, कुछ भी पकड़ा जाता है बॉडी में, आप देखेंगे बॉयल निकल रहा है। अरे बॉयल क्या है, बॉयल यानी आपका वाइट सेल डिक्टेट किया बैक्टीरिया है, मे बी स्मॉल बैक्टीरिया चोर है, मे बी बड़ा बैक्टीरिया है, बड़ा होगा तो बड़ा होगा, फिर आपको 10 दिन झेलना पड़ेगा, है ना। तो उसमें क्या हुआ, फिर वो क्या करेंगे, देखेंगे धीरे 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 पर्ज निकल रहा है। व्हाट इज़ पर्ज, पर्ज इज़ वाइट सेल, जो हम लोगों के लिए अच्छा जो लोग करते हैं, पुलिस लोग, जो मिलिट्री है, तो उसमें भी कुछ मारे जाते हैं, तो दैट्स अ, फिर अंदर में गैंगुलर सेल तैयार होता है एंड उसको हम लोग दबाते हैं तो कुछ निकल आता है, यू नो। तो दैट्स अ बैक्टीरिया, वो एकदम कंबाइन कर दिया, वो निकल नहीं सकता है, कभी उसमें उसको यू नो पूरा उसको ख़त्म कर देते हैं एंड सेफली वो निकल देते हैं बॉडी में, फिर बॉडी का प्रोसीड्यूर शुरू हो जाता है। दैट्स अ लिम्फेटिक सिस्टम, गॉट इट, समझ में आ गया, क्लियर मिल्टन, बुझे चीज ना बुझले बोल भी ओरम करे चाहिए थक भी ना तब रात वाला मैं घूमो बना। इसमें हम लोग क्या करेंगे, सो मेनी लिम्फ नोड्स वो है सब है, उसमें नहीं जाना है, मेन मेन नोड्स में जाना है, डस्टबिन में काम करना है। तो पहला लिम्फ नोड जो हम लोग दिखाए, ये जो आपका नी का मिड लाइन है, ये नी का मिड लाइन से 4 इंच अबव, इट्स अ पॉपलिटियल लिम्फ नोड्स। हाँ, तो इधर में आपका पॉपलिटियल लिम्फ नोड इज सिचुएटेड हियर, गॉट इट। देन सेकेंड हम लोग जो जाएंगे, दैट्स अ फीमोरल लिम्फ नोड, फीमर जो बोन है, ऐसे फीमर बोन है, देन मान लो ये राइट है तो फीमर बोन ऐसे है, ओके, ग्रेटर टोकेंटो और वो सब ऐसे है, तो ये जो एरिया है यहाँ पे आपका फीमोरल लिम्फ नोड है। तो हमको इधर से जाके, ये अंदर है थोड़ा सा, तो हमको यहाँ से जाके क्या, इट्स अ सिचुएटेड हियर, ओके, लेजर टोकेंटो में ये सिचुएटेड है। एंड व्हेन यू कम टू मेडिकल थिंग्स डोंट
फिर रेस्ट ऑफ द थिंग्स दिमाग में मॉल्टर, हम जाएगा नहीं जाएगा, ये आपका लिम्फ नोड है जब ड्रेन करते हो तो होता है ना, सम टाइम होता है हमको नहीं करना है, हेजिटेशन फील होता है, देन फिट नहीं होगा. ये दो गया बैक का. हाँ, अभी बैक का मैं चैनलाइज करके दिखा देता हूँ, फिर फ्रंट का दिखाएंगे. ओके, ये दो है बैक में, फिर फ्रंट में बाकी है. देन हम लोग जब अगर होल बॉडी ये करते हैं तो हम लोग क्या कर लेते हैं, तीन, एक दो तीन, ऐसे सेम, वन टू थ्री, समझ में आ रहा है एवरीबॉडी नो, एंड फिर इधर से वन टू एंड थ्री. हर किसी को समझ में आया, मार्किंग नहीं करना पड़ेगा, सब कुछ आपको मिल जाएगा, नॉट रिक्वायर्ड फॉर यू नो डू वीडियो, उसमें दिमाग मार डाल सब कुछ मिल जाएगा. यहाँ तक हम लोग जब चैनलाइज करेंगे तो आप क्या करेंगे, विल स्टार्ट फ्रॉम हेयर, मेलिलियस जो लैटरल मेलिलियस है इधर से स्टार्ट किए, ये एकदम सुपरफिशियली गए, सुपरफिशियली में जाने के बाद आपका जो पॉब्लिटियल जो हम लोग ये एरिया बोलते हैं, ये पॉब्लिटियल यहाँ से जाने के बाद जस्ट छोड़ दो, हो गया नंबर वन. नंबर टू, 7 to 8 टाइम्स वो चलता रहेगा, 1 2 3 4 5 6 7, फिर इधर में 1 2 3 4 5 6 7, हो गया. एंड फिर इधर से हम क्या करेंगे, 1 2, आप ऐसे भी कर सकते हो, मैं साइड से दिखा रहा हूँ, 3 4 5 6 7 7, सो डोज नॉट यू गॉट टू गो फॉर मोर, थम से ही करना है, मैं डिफरेंट वो दिखाऊंगा. ये हो गया, करने के बाद आप तीनों एक साथ लिए, ये ओके कंप्लीट, मीडियम प्रेशर, विल कम टू प्रेशर, कितना स्किन टच कितना होता है, सुपरफिशियल टच कितना होता है, मसल्स कहाँ जाते हैं, कितना टच कितना किलोग्राम, फेशिया कितना में अब फेशिया मिलेगा, विल कम स्लोली. ये जब हो गया देन वी आर डूइंग दिस, अभी पूरा ग्रिप कर लिए, यप, देन विल स्टार्ट. ये यहाँ से देखो मेरा चेंज हो गया अकॉर्डिंग टू मसल्स का जो स्ट्रक्चर है, फिर मैं इधर में कर दिया, ठीक है. ये करने के बाद फिर इधर में हैंड मत लगाना और कुछ पीछे पूछो, नो. एंड दूसरा चीज़ हो सकता है, यू नो, आप सोचो पानी को लेके जाना है, कैसे लेके जाओगे, देन यू कैन क्रिएट टेक्निक. फिर आप क्या कर सकते हो, आपको अगर वैसे नहीं करना कंफर्टेबल है, स्कूपिंग, या सिस्टम, ओके. पूरा कवर हो गया, गॉट इट, फॉर दिस कंपार्टमेंट. क्या काम होता है दिखाएंगे, विल स्टार्ट प्रैक्टिस ईच अदर. आपने अभी यहां पर पाउडर यूज किया है, यू कैन यूज एनी लुब्रिकेंटिंग, द फॉर्म ऑफ जेल, फॉर्म ऑफ मॉइस्चराइजर, फॉर्म ऑफ पाउडर, जिसमें आपका हैंड मूवमेंट हो जाए, ओके. देन फिर हम लोग आते हैं यहाँ तक आगे, पॉब्लिटियल यहाँ का कंपार्टमेंट का जितना भी है, मैं इधर में वेस्टेज मटेरियल्स दे दिया. देन इसको हम लोग क्या करेंगे, थ्रू फिमोरल लिम्फ नोड में डालेंगे. सेम वे में आपको क्या करना है, 1 2 3 4, हाँ 7 or 8 टाइम्स फॉर लिम्फेटिक फ्लो. ये किए फिर इधर से नीचे से पूरा अंदर तक गए, हाँ, लेजर ट्रोकेंटर जो है उधर में गए, फिर इधर से जाके विल डू दैट, गॉट इट. फिर स्कूपिंग कर सकते हो, ये करोगे तो स्कूपिंग का रिक्वायरमेंट नहीं है, स्कूपिंग कर सकते हो,
बाथरूम में अच्छे ओके एक मिनट बेसिकली आप लोगों को ये जो गैस गए फॉर यूरिन के लिए देन इट्स अ कमाल ऑफ लिम्फेटिक सिस्टम मैं लिम्फेटिक सिस्टम किया स्टिमुलेट किया भाग रहे हो वो होल्ड नहीं कर सकते ये तो 200 अभी अगर वेट पहले करते तो 200 लॉस होता तो ऐसे वो करेंगे तो कभी कभी होता है जो क्लाइंट्स आर कमिंग हाँ नहीं नहीं अभी अभी हमको जाना है तो फिर चला गया तो ऐसे भी होता है ना द टॉक्सिक जो प्रोडक्ट है टॉक्सिन जितना डिटॉक्सिफिकेशन होगा उतना आपका सर्कुलेशन बढ़ेगा मसल्स हेल्दी रहेगा देन फिर फैट यूटिलाइज होगा मसल्स कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्सेशन प्रॉपर होगा ना न्यूट्रिशन मिलेगा एवरीथिंग वो मिलेगा गॉट इट एवरीबॉडी रेडी टू ओपन दे आर एवरीथिंग यू नो एवरीथिंग मीन्स चेंज करना देखो हम लोग बेसिकली वी आर यूजिंग एंटी सेलुलॉइड ऑयल इट्स अ वेट लॉस प्रॉपर्टीज विल कम ऑन दैट ऑल्सो एंड बेसिकली जेल सम प्रॉब्लमेटिक एंड वी आर यूजिंग मॉइस्चराइजर एंड नॉन स्टिकी मॉइस्चराइजर आप यूज़ करो तो तुरंत खत्म हो गया आपको भी वो नहीं लगा दैन मॉइस्चराइजर इज बेस्ट You are using moisturizer in EMA for my official release on that. And जैसे हम लोग thighs को reduction कर रहे हैं calf को reduction कर रहे हैं then हर stroke जब आप देते हैं वो stroke में lymphatic system को enhance करना है जितना दो तीन stroke के बाद जितना आप lymphatic system को move कराएंगे उतना spot weight loss ज़्यादा होगा maybe 1 kg 1.5 kg then client can I am used. बट नॉट मोर प्रेशर नॉट मोर देन 150 बिकॉज जितना भी आपका ये है लिम्फेटिक सिस्टम है लिम्फ नोड्स एंड इट्स लाइक वाटर यू नो BSF वाटर सिक्योरिटी फोर्स ठीक है पैरामिलिट्री मिलिट्री जितने भी है ऑल बॉर्डर में है बाकी का इनर जो आपका सिविलियन के लिए है पुलिस है बाकी का सिस्टम है सडन बाहर से कोई नाटक कर पाए अंदर में मेंटेन करने के लिए पुलिस है उन लोगों का भी सब स्टेशन है इसीलिए जो मेन मेन वे है जो आपका बैटरी हजाने का उसमें पाबंदी है प्रॉपर टेक यू हैव टू टेक केयर जो यहाँ से हम लोग इंटेक करते हैं रेक्टम से जाने का स्पेस है ये मिनिमम डायरेक्ट चले जाए कुछ नहीं करते दिल्ली में आके डायरेक्ट मूव कर जाएगा आप क्या करेंगे ना वो आने ही नहीं देना है यू नो तो उसी के हिसाब से जैसे देश का पूरा सिस्टम चलता है वैसे ही इट्स अ लिम्फेटिक सिस्टम जितना आप मूवमेंट करेंगे उतना वेट लॉस होगा एंड रेस्ट ऑफ द डे वो बाउंस बैक नहीं करेगा इट्स नॉट जो पानी निकल गया इसका मतलब आपका वो नहीं होगा ठीक है पहले सीधा बाकी घर सब दिखाया तो फिर ठीक है तो फिर हम लोग क्या फोकस करेंगे बेसिकली बैक में दो सिस्टम में दिखा दिया अभी फ्रंट में जो आपका पार्ट ऑफ पैटर्न आया है यहाँ से 4 इंच आप देखेंगे तो इसका मार्किंग जो फीमोरल लिम्फ नोड है एक फीमोरल लिम्फ नोड इधर में गया है एंड एक फीमोरल ठीक इसका ऑपोजिट में पॉब्लिटियल लिम्फ नोड है जो हम लोग कर चुके हैं ओके गॉट इट एंड इसके बाद एक हम लोग इंग्यूनल कैनल है उसी के नाम से इंग्यूनल लिम्फ नोड इज टू देन यहाँ एंड ये तो ही दिया ओके ये करने के बाद ओपन क्लास है तो इनको भी ओपन करना पड़ेगा
कितना एरिया एक्सपोज करने का इसमें, ठीक है। तो ये हम लोग गए नेरबोट दो इंगुइनल लिम्फ नोड, इंगुइनल लिम्फ फ्रंट में ये है एंड इधर में है दो, ठीक है। देन उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, एओर्टा जो आर्च ऑफ एओर्टा यहाँ से आने के बाद आपका जो आर्टरी यहाँ से जाके डिविजन हो जाता है पैर में, देन उसको रखते हुए आप क्या करेंगे, ये जो आपका रेक्टस जो मसल्स है आप अगर इसको लिफ्ट करते हैं, ये रेक्टस मसल्स, ओके रेक्टस एब्डोमिनिस, ये एब्डोमिनिस का जो एंड है ये एरिया जो आपका है यहाँ से हम लोग स्ट्रेट करेंगे, तो पैरा एओर्टिक लिम्फ नोड्स, पैरा एओर्टिक लिम्फ नोड्स एंड इट्स अ हाइपोगैस्ट्रियम लिम्फ नोड, ओके। देन अगर हैंड को आप कर देते हैं यहाँ पे आते हैं, तो इट्स एक्सिलरी एक्सिलरी लिम्फ नोड, गॉट इट। एंड क्लैविकल जो है, क्लैविकल जो है ये क्लैविकल का ऊपर में ये जो पॉइंट है इट्स एपेक्स ऑफ आपका लॉन्ग लंग, ये जो एपेक्स ऑफ आपका लंग है या इट्स अ सुप्रा क्लैविकुलर लिम्फ नोड एंड गड्ढा दे सुप्रा क्लैविकुलर लिम्फ नोड एंड देन हैंड्स में अगर देखते हैं तो 2 inch above it's a cubital lymph node, got it, cubital lymph node। अभी फ्रंट का दिखा देते हैं देन बैक से कैसे होगा दिखा देते हैं, got it। देन यहां से करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से देख भी यहाँ से करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हैंड को ऐसे ओके यहाँ तक आने के बाद मीडियल मेलिडियलस एंड लैटरल मेलिडियलस के नीचे से जाएंगे एंड लेफ्ट हैंड एंटीरियर टिबियलिस होते हुए एंड ये टीवीओ बोन का एकदम मीडियल एस्पेक्ट से होते हुए यहाँ से मिल जाएगा, ये वन वर्क। टू फिबुला जो आपका है फिबुला से नीचे से आके इसका यहाँ आएगा एंड ये टीवीओ का मीडियल एस्पेक्ट मिल जाएगा, ठीक है। ये फिबुला के लिए दोनों तरफ फिबुला साइड से, एक तो साइड से हुआ एक मीडियल से, वो ये कंटिन्यू है एंड देन फिर तीन नंबर क्या करेंगे इधर से, ये नीचे गए फिर ये ड्रेन किए, ओके ये पूरा चीज लेके ड्रेन किए, गॉट इट। ये करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, पूरा कंपार्टमेंट को एक साथ लाएंगे, ये गया हैंड से यहाँ तक नीचे तक आए फिर इसको घुमा, ओके। देन ये नीचे और बैक फ्रंट एंड बैक देखो थ्री ट्री ट्राइंगल में मूव कर रहे, दोनों हैंड्स का ग्रिप है, ऊपर का ग्रिप है, ये गए डोंट पुश नी और नी के ऊपर मत काम करो कुछ, फिर यहाँ से डायरेक्ट इसको सॉफ्टली राउंड करके ऊपर चले, राउंड करके ऊपर चले, ठीक है। ये कंपार्टमेंट मेरा लिम्फेटिक हो गया। ये करने के बाद सेम वे में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से वन ट्यू इंग्विनल इंग्विनल थ्री हो गया, ये पूरा चीज लेके गॉट इट। ये कंप्लीट हो गया पूरे पैर का, जब ये कंप्लीट हो गया पूरे पैर को एक बार रिपीट कर देंगे, फिर इधर से जाके पूरा यहाँ दिए फिर इधर दे दिए, पूरा पैर का आपका कंप्लीट हो गया। फिर आता है एब्डोमेन का, जब कोई स्पॉट रिडक्शन करेंगे तो ये वो वही स्पॉट के लिए होगा, यू नो, बट ये पूरे बॉडी का मैं दिखा रहा हूँ जो लिम्फेटिक ड्रेनेज कैसे करना है, जब स्पॉट में करेंगे वही स्पॉट में करेंगे उसका आसपास में जो लिम्फेटिक है उसमें। तो फिर हम लोग क्या करते हैं, इसके लिए हम लोग हैंड को स्लोली लेके जाएंगे पीछे, बॉडी को स्ट्रेट करेंगे, बॉडी को पुश करेंगे, पुल करेंगे, फिर इधर तक आए इलियर क्रेस्ट होते हुए हैंड को अंदर में घुसाए पिविक बोन, पिविक बोन तक पहले आप आ जाओ, यू कैन फील द डिमार्केशन ऑफ पिविक बोन,
ये आने के बाद 1 inch है वो मैंने जस्ट पुश इट 45 डिग्री एंगल में आपको इसको पुश करना है ये किए फिर सब इंगुलर ड्रेनेज Also, we take it from the inguinal points and put it into that drainage point. Yeah. Then next is paraaortic. Then again, we'll go slow. Don't push or any pressure. You know, the opposite side. Then go this way. Press and bring your hand up to you know rectus, abdominis, and when you feel the indent. Then you just push it. Straight. Slowly. It's not straight, not 45. No. Push. Just slow. So inguinal is 45 and here. It's a 90 degree. 90 degree. Yeah. Then again I'll come to here first. Then you just go backward and slowly come this way and deep cage ka jo floated deep cage hai idhar se aap aaye. Hand ko pehle ye triangular shape diye. And most common drainage point lymphatic system organ is spleen. Is spleen? Spleen. Okay. Hmm? So, feel spleen. ये position में ये hand को आपको रखना है ये drainage करने के बाद. It's extracted. Then मैं पीछे से गया. थोड़ा सा angle में push किया. थोड़ा सा turn किया hand को. करने के बाद यहाँ आया स्लोली एंड ये 45 डिग्री एंगल ठीक है नीचे से ऊपर तक एंटेरियो आपका सुपीरियर एंड मीडियो एस्पेक्ट में जस्ट पुश करके आप छोड़ दो मे बी 7 to 8 पुश 1 2 3 या होल्ड 1 2 3 4 5 6 7 8 10 रिलीज एंड रिलैक्स बट इट ये वो स्प्रिंग का ड्रेनेज ये होने के बाद फिर हम लोग क्या करेंगे बाकी का एरिया में हम लोग यहाँ से ये ड्रेनेज कर सकते हैं जिन लोगों का ब्रेस्ट का ट्रीटमेंट करेंगे चेस्ट का ट्रीटमेंट करेंगे नॉल और गोल्स दिया एक्सिलरी लिम्फ नोड्स आर्म्स का ड्रेनेज करेंगे तो एक्सिलरी लिम्फ नोड्स ठीक है ये करने के बाद देन विल गो ऑन क्यूबिटियल लिम्फ नोड्स तो क्यूबिटियल भी ऐसे 3 वो में करना है जैसे हम लोग लेग में किए थे यहाँ से एक्सिलरी लिम्फ नोड्स हो गया ये कंप्लीट होने के बाद एंड में आपको क्या करना है दैट इज जस्ट कम ऑन तो फिर हम लोग क्या करेंगे एससीएम जो आया है आपका ना स्टर्नोप्लेगम आया है कि यहाँ से हम लोग ड्रेनेज कर रहे हैं सर टर्न दिस वे ऊपर में रहेंगे ये हुआ इसमें ड्रेनेज कर दिए फेस करके कंप्लीट कर दिए इट्स अ होल बॉडी ड्रेनेज एंड इट्स ऊपर से नीचे यहाँ तक गए पीछे से फिर 1 स्ट्रेट बैक में गए एंड टर्न की हैंड को फिर ये हैंड से इस सीम से इनको कर दिए कि पूरा हेड कर सकते हैं ठीक है या कि पूरा नीचे से या ये हो गया ये आपका कंप्लीट हुआ फ्रंट का ओके हाँ देन बैक में यहाँ तक मैं दिखा दिया आप लोगों को तब एक बार राउंड कर देते हैं देन बैक में फ्रंट का जितना भी आपका लिम्फेटिक सिस्टम है उसको स्टिमुलेट करना है यू हैव टू स्टिमुलेट द एंटीरियो लिम्फेटिक सिस्टम यू नो सो देन नो नो पहले बैक किए देन यू जस्ट गो फ्रंट बट बैक का क्योंकि और लिम्फेटिक सिस्टम नहीं है इधर में देन यू यूज द फ्रंट ओके हाउ हाउ टू आल्सो डू देन यहाँ से जैसे किए थे हम लोग वो करते रहेंगे ठीक है अगले स्कूपिंग का टेक्निक यूज किए इधर से लेके गए ये करने के बाद फॉर हिप टक्स जो भी आप करते हो
तो उसमें क्या करेंगे, दो यूज करेंगे, एक तो हिप के लिए हम लोग इधर से लेके जाने के बाद विल यूज इन, ठीक है, एंड चिकन विल कम दिस वे, यहाँ से करेंगे फिमोरल और हिप कंपार्टमेंट, एंड फॉर थाई कंपार्टमेंट ओनली इट्स अ फिमोरल, बट इट एंड ये करने के बाद फिर बैक में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से सुप्रा पेरिकुलर लिम्फ नोड्स एंड इट्स बिकम अ वाई शेप, ओके, इट्स अ वी शेप एंड एक्सिलरी लिम्फ नोड, बट इट एंड यहाँ से फिर जाने के बाद हाइपोगैस्ट्रियम लिम्फ नोड, फिर यहाँ से आए देन पैराओटिड लिम्फ नोड, बट इट ये पूरा आपका लिम्फेटिक सिस्टम जो है होल बॉडी लिम्फेटिक ड्रेनेज करके भी आप सिर्फ डाइट को अगर फॉलो करते हैं, कोई डिपॉजिट आपका नहीं है एक्स्ट्रा ये सब, तो आप इसको कर सकते हो इजीली एंड यू कैन लूज वेट इन स्पॉट मिनिमम 500 to 800 grams. So, but you cannot do this on your own. You need somebody else to do it. Why? No, you can do it on your own. No, it's a, you will do on patient now. No, no. If you want to do it on yourself, you can't. Yeah, you need for somebody else to do it on your own body, right? Yeah.